हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो ये आप देख सकते हैं, बहुत दिन के इंतज़ार के बाद हमने यह है इसका अपना यूज के लिए एक रैंप लिए हैं। तो ये रैंप कैसा है, कितना हमको काम करने के लिए हेल्पफुल रहेगा, तो ही आपको हम वीडियो में दिखाएंगे। और ये रैंप जो हम कहाँ से लिए हैं और हमारा कितना खर्चा पड़ा है इसमें, और कितना काम करने के लिए हमको ये हेल्पफुल रहेगा, तो चलिए आपको हम दिखाते हैं। पहले हम इसमें आपको ऐसे ही उठा के आपको दिखाते हैं ये कितना हाइट तक हो जाता है, उसके बाद आपको दिखाएंगे गाड़ी चढ़ा के। तो ये पहले आपको बता दूं, ये जो रैंप है ये एयर से चलता है। ये देख सकते हैं, ये इसका ये कंट्रोलर लीवर है और एयर का पाइप आया हुआ है, ये हमने ऊपर से लिए हैं। तो ये देख सकते हैं पाइप का कनेक्शन हम बाहर से लिए हैं यहाँ से। ये टैंकी हमारा अभी ये बाहर में इसे रखा है, इसको अच्छे से रखेंगे। ये पहले आप देख सकते हैं ये टैंकी में एयर कितना है हमारा। ये 180 के ऊपर है, कोई 95 ऐसे इतना हवा एयर होना चाहिए टैंकी में। लेकिन 60-70 भी रहेगा, फिर भी हमने ट्राई किया है, ये काम कर रहा है। तो ये हमारा एयर कंप्रेसर है, 50 लीटर का टैंकी है। यहीं से एयर जो है ये पाइप गया हुआ है, बाहर में बड़ा टैंकी है, उसमें पहले एयर भरते हैं, उसके बाद में जो हम यूज करते हैं। तो आपको बता दें, मेरे पास बड़ा वाला भी कंप्रेसर है, लेकिन इसमें ये इंजन से चलता है। इंजन को बार बार स्टार्ट करना पड़ता है, तो थोड़ा दिक्कत होता है। ताकि ट्रैक्टर में, ट्रक में भी हम हवा डालते हैं तो इसको स्टार्ट करते हैं, नहीं तो छोटा वाला कंप्रेसर में भी काम हो जाता है हमारा, उसमें भी 110-120 हवा हो जाता है। तो बड़ा वाला का ज़रूरत नहीं पड़ता, तभी हम स्टार्ट नहीं करते हैं बड़ा वाले को। तो चलिए आपको हम दिखाते हैं, पहले इसको उठा के ये कितना ऊपर तक उठ जाता है ये। तो ये कंट्रोलर है, इसको जैसे हम ऊपर करेंगे ये ऊपर को जाएगा, ये देख सकते हैं। थोड़ा स्पीड में हुआ, लेकिन हम स्लोली भी कर सकते हैं उसको, वहीं से हम एडजस्ट है, आपको दिखाएंगे हम। ये देख सकते हैं, यहाँ तक हो रहा है। तो इसके ऊपर जो हम गाड़ी चढ़ाएंगे, उसके बाद आपको दिखाएंगे उठा के कितना हमको हेल्पफुल रहेगा काम करने के लिए। फिर से इसको डाउन कर लेते हैं, ये लीवर को डाउन करेंगे और यहाँ स्क्रू दिया हुआ है, फिर ऐसे ढीला करते हैं, ये डाउन हो जाएगा। ये देख सकते हैं डाउन हो रहा है। अब ये पूरा डाउन हो गया। तो गाड़ी को भी चढ़ाएंगे। गाड़ी को चढ़ाने के लिए यहाँ भी एक रैम बना हुआ है छोटा सा, इसको नीचे करके पहले चढ़ाओ। गाड़ी कल ही लिए हैं दोस्तों, और आज दिन भर में 4 गाड़ी को सर्विस किया हमने इसके ऊपर। थोड़ा उधर करो। ये दोस्तों पल्सर 220, ये अपना ही खुद का ही गैरेज का ही गाड़ी है। कोई काम वाम पड़ता है तो सब चलाते हैं लड़के सब। अभी देख सकते हैं गाड़ी अभी ऊपर चढ़ गया। और ये व्हील को लॉक करने के लिए इसमें एक रड दिया गया है, ताकि हम पीछे का चक्का खोलेंगे तो पीछे को गिर नहीं जाए, इसके लिए व्हील को लॉक कर दिया। अभी इसको उठाते हैं ऊपर, और हम चाहे तो यहाँ भी रोक सकते हैं। और अभी पूरा ब्लास्ट हो गया, तो देख सकते हैं आगे का भी चक्का खोलने के लिए ठीक है, तो हमको बैठने की जरूरत नहीं, हर एक काम कर सकते हैं। इंजन का भी काम हो, क्लास प्लेट चेंज करना हो, क्लास प्लेट चेंज करना हो, कुछ भी करना हो, तो आप खड़े खड़े काम कर सकते हैं। बार बार बैठना उठना तो बहुत दिक्कत है, इसके लिए हम बहुत दिन से, मेरा सपना था ये रैंप लेंगे, तो ये हम जाके कल ही लेके आए हैं। और कहाँ से लेके आए तो बताते हैं, पहले आप देख लीजिए चारों साइड से। तो देख सकते हैं पीछे का चक्कर भी आराम से खोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपको थोड़ा डाउन भी लेना है तो ले सकते हैं। चेन टाइट करना हो, कुछ भी सर्विसिंग करना हो, जैसे आपको ट्रेन का बोल्ट खोलना है, नीचे का
कुछ भी टाइट करना है तो आप इस साइड से झुक के देख सकते हैं। नीचे से टाइट करना है, कुछ भी कहाँ लीकेज हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या है, ज़मीन में रख के ऐसे घुटना लगा के देखना पड़ता है। अभी इसमें ऐसे ही देख सकते हैं। तो दोस्तों आप मेरा कैसा आपको कमेंट में आप ज़रूर बताएं। आपको अभी हम अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। कल ही हम लिए हैं, तो बाद में भी एक वीडियो बना देंगे 1 महीने के बाद ये कैसा रहा है। तो दोस्तों ये हम जो लिए हैं आपको बताते हैं, हम लिए हैं। अगर आपको भी लेना है, आप वेस्ट बंगाल से अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आप भी ये रैम्प ले सकते हैं। हम आपको एड्रेस बता देते हैं कहाँ से लिए हैं, आपको बिल भी दिखा देते हैं दुकान का नाम। ये दोस्तों हमने लिया है सिलीगुड़ी से लिए हैं, और दुकान का बिल आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों ये दुकान का एड्रेस सेवक मोड़ सिलीगुड़ी। ये हमने पक्का बिल लिया है, GST बिल है। तो आप जाके आप ले सकते हैं सेवक मोड़ सिलीगुड़ी से। तो आपको हम बताते हैं तो दोस्तों हम जो ये रैप लिए हैं तो मेरे को पड़ा है ये रैप 22,500 रुपये का। और ये रैम जो हम लिए हैं तो ये 24 लीवर है इसका, मतलब यहाँ तक सेटअप जो है, यहाँ तक सेटअप जो हमको मिला है इसके साथ में। हमको यहाँ लाने के बाद में कोई परेशानी नहीं हुआ, कोई दिक्कत नहीं है। हम ला के बस सिर्फ एयर का कनेक्शन दिया और यूज कर रहे हैं इसको। तो दोस्तों आप कमेंट में ज़रूर बताइए कैसा लगा रैम। अगर आपको भी लेना है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे से। आपको मैं एड्रेस तो बता ही दिया हूँ, मैं दुकानदार से भी मेरा पहचान है, मैं आपका बात करा दूँगा। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो में इतना ही। दोस्तों अगर वीडियो में मेरा नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, लाइक कर दिए, ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए लाते रहें।